हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक, हल्दी, काली मिर्च की कैंडीज़, जो कि खांसी जुकाम के लिए काफ़ी अच्छी रहती है, घरेलू नुस्खा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने पुराना अदरक लिया है और इसको मैंने जलाना है। खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छी दवाई है ये। और ये मैंने 250 ग्राम लिया है। 250 ग्राम अदरक को मैं ऐसे छलनी में जलाऊंगी, छलनी में रख के। और ये इसी तरह से मैं सब अदरक को जला दूंगी और इसको बीच बीच में पलटते रहना है। पूरा नहीं जलाना है, इसका जो छीकल है ना, ये जिस तरह से इस तरह से मतलब इसको जलाना है, इसके छीकल को। फिर इसका जो छीकल है वो उतरेगा। तो ये हमारा इस तरह से गर्म करना है इसका। तो ये इस तरह से गर्म करना है सारा अदरक। मैं इस तरह से जला चुकी हूँ, देखिए। और इसका छीकल उतारना है। गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद। छीकल उतारना है और थोड़ा हल्का गर्म में ही उतारना है, वरना ये उतरेगा नहीं जल्दी से। और ये देखिए इस तरह से उतारना है। ये खांसी के लिए और जुकाम के लिए बहुत अच्छा कैंडी बनकर तैयार होता है। बच्चे और बड़े दोनों ले सकते हैं। और इसके छोटे छोटे पीसेस निकाल करके हमें मिक्सी में डालने होंगे। सभी अदरक के इसी तरह से हमें ये छोटे छोटे पीसेस करके मिक्सी में पीसने होंगे। तो ये मेरा अदरक मैंने छोटे छोटे पीसेस निकाल दिए हैं। और इसको मतलब जलाने के बाद में धोना नहीं है। जब हम इसको गर्म करते हैं ना, उससे पहले ही इसको धुलना होता है। ये मैंने धो के तैयार कर दिया था। और जलाने के बाद इसको धोना नहीं होता है। लिए हमने 1 चम्मच काली मिर्च पूरा भर करके इसको हमें थोड़ा इसको सेकना है। जब तक इसमें स्मेल आना ना शुरू हो जाए काली मिर्च की, तब तक हमें इसे भूनना होगा। और जैसे कि आप सभी जानते हैं, काली मिर्च सेवन करने से हमारा वजन भी कम होता है और खांसी में भी काफ़ी फ़ायदा देती है। काली मिर्च में पेपरिन होता है, ये आप सभी जानते हैं। जैसे ये रोग से लड़ने की इसमें क्षमता काफ़ी होती है काली मिर्च में। जैसे विटामिन ए हो गया, सी हो गया, इसमें कई पोषक तत्व ऐसे पाए जाते हैं। काली मिर्च से हमारे महक आना शुरू हो गया है, तो हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको उसी अदरक में डाल देंगे। अदरक के अंदर ही ऐड कर दिया है। यहाँ पर ली है हमने 1 स्पून हल्दी, ये घर की बनी हुई है। और इसको भी हमें भुनना है थोड़ा लाल। ये भुननी शुरू हो चुकी है और इसको लाल करना है। हल्दी में कई औषधीय गुण होते हैं, जिसमें खांसी में काफ़ी आराम मिलता है हल्दी से ना हमें। जैसे जैसे दूध में डाल करके पीते हैं तो खांसी में काफ़ी आराम देती है, ऐसी हल्दी में काफ़ी औषधीय गुण होते हैं इसमें। लाल उस पन में भुन चुकी है। अब इसको भी हम उसी में ऐड कर। ये मैंने लिया है 250 ग्राम गुड़। और जितना 250 ग्राम ही मैंने अदरक लिया था, तो 250 ग्राम ही हमें गुड़ चाहिए होता है इसमें। और इसमें मैं थोड़ा ऐड करूँगी वाटर, इसको मेल्ट करने के लिए। और इसे जब तक गुड़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता, तब तक हमें इसे भूनना होगा। गुड़ में आयरन काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और ये हीमोग्लोबिन के लिए भी काफ़ी अच्छा रहता है। और ये जो फेफड़ों की जो प्राकृतिक सफाई हमारा गुड़ करता है, जो फेफड़ों की सफाई होती है वो प्राकृतिक रूप में ये सफाई करता है। और गुड़ काफ़ी फायदेमंद रहता है शरीर के लिए। देखिए हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब ये जो मैंने अदरक का पेस्ट है, काली मिर्च का है, हल्दी का है, वो इसमें ऐड कर देना पूरा का पूरा। और गैस की फ्लेम को रखना है कम। और ये कैंडी बहुत अच्छी बनती है। और ये जैसे खांसी है, जुकाम है, आप एक मुंह में डालकर चूस लीजिए और खांसी में काफ़ी फायदा देगा। ये लिया है मैंने काला नमक, वो मैं लूँगी 1 स्पून। ये बैलेंस करने के लिए है, जो अदरक का बैलेंस बना रहे, जैसे बच्चे हैं आराम से चूस सके। और ये लिया है मैंने अमचूर पाउडर 1 स्पून। तो देखिए ये मेरा गाढ़ा हो चुका है और इसने कढ़ाई भी छोड़ दिया। इसका पहचान कैसे होगा, हमने पानी लेना है 1 कटोरी में और कटोरी में थोड़ा सा बैटर डाल के देखना है। ये देखिए मैंने डाल के देखा और ये इस तरह से होना चाहिए जिस तरह से कैंडी बनती है ना। ये देखिए बन के रेडी हो चुका है, जैसे हम वो बनाते ना गज्जक, उस टाइप से बनना चाहिए। उसमें तो थोड़ा टाइट होता है, इसमें हमें ऐसे ढीला छोड़ना है। ये हमारा देखिए बन के रेडी हो चुका है। इसको हम निकालेंगे अब बाहर। इसी तरह से हमें इसे बनाना होता है। और अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। फिर उसको हल्का निवाया होने पे ही इसकी हमें, चाहे टॉफ़ी के रूप में बनाएं, चाहे आप गोली के रूप में बनाएं, चाहे कैंडी के रूप में बनाएं, आप किसी भी तरह के बनाएं। और ये थोड़ा गरम गरम में ही बनेंगी, क्योंकि फिर ये टाइट हो जाता है। फिर ये टूटने में बहुत दिक्कत करता है, काटने में। तो इसे हम थोड़ा हल्का गरम गरम में ही गोलियाँ इसकी बनाएंगे। तो देखिए ये बहुत गर्म हो रहा है, तो गरम गरम में ये बनता है। गोली इसकी जो कैंडी है वो गरम गरम में ही बनती है। और हमें लंबे लंबे बन रहे, ये इसकी हम तोड़ तोड़ के गोलियां बना देंगे, क्योंकि ये एकदम से टाइट हो जाता है ना, गुड़ है ना।
तो इस तरह से मैंने गरम-गरम में ही छोटी-छोटी गोलियाँ बनाई हैं और इनको मैं बना के रख रही हूँ। जब भी कभी आपको खाँसी हो या जुकाम हो, एक गोली मुँह में डाल लीजिए और चूसते रहिए।